ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਵਿਗਿਆਨ ਭਵਨ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਕਿਸਾਨ ਏਕਤਾ ਮੋਰਚਾ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਲਾਈਵ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਰਦਾਰ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਡੱਲੇਵਾਲ ਜੀ, ਕੁਲਵੰਤ ਸੰਧੂ ਜੀ, ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਔਲਖ ਜੀ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਸਾਡਾ ਅੰਦਰ ਗੱਲਬਾਤ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਰਹੇਗਾ ਅਤੇ ਕੌਣ ਕੌਣ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੋਣ ਦੀ ਆਸ ਹੈ। ਸਰਦਾਰ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਡੱਲੇਵਾਲ ਜੀ, ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਣੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਨਹੀਂ ਗੀ ਕਿ ਕੀ ਹੋਣਾ ਹੈ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਫੈਸਲਾ ਲੈਣਾ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਉਮੀਦ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਕੁਛ ਮਸਲੇ ਦਾ ਹੱਲ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਲੜ ਹੀ ਇਸ ਇਸ਼ੂ 'ਤੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਮਸਲੇ ਦਾ ਹੱਲ ਕਰਵਾਉਣਾ। ਸਮਾਂ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਸਮਾਂ ਲੱਗ ਸਕਦਾ, ਹਕੀਕਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਜ਼ਲਟ ਤਾਂ ਆਉਣਾ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਏ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੀ ਨਿਕਲਦਾ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਕਿੰਨੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਸਰਕਾਰ ਮੰਨਦੀ ਹੈ, ਕੀ ਮੰਨਦੀ ਹੈ ਕੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੀ। ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਇੱਕ ਟੀ ਵੀ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਕੀਲਾਂ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਅਜਿਹਾ ਪੱਖ ਲਵੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸਰਕਾਰ ਹਾਰਦੀ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਆਵੇ, ਕਿਸਾਨ ਜਿੱਤ ਦੇ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਆਉਣ। ਤਾਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਕਿੱਡੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਕੀ ਸੋਚ ਹੈ, ਕੀ ਸਮਝ ਹੈ। ਸਰਕਾਰ ਕੇਵਲ ਇੱਕ ਇੱਥੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਈਗੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਆਪਦੀ ਈਗੋ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ। ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਕਿਸਾਨ ਅੱਜ ਅੰਦੋਲਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇੱਥੇ 100 ਤੋਂ ਵੱਧ ਕਿਸਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਈਗੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹਜੇ ਉਵੇਂ ਦੀ ਉਵੇਂ ਖੜ੍ਹੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਮਝੂੰਗਾ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਹਜੇ ਅੰਦੋਲਨ ਲੰਬਾ ਜਾਣ ਦੀ ਉਮੀਦ ਹੈ, ਅੰਦੋਲਨ ਲੰਬਾ ਲੜਨਾ ਪੈਣਾ। ਔਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਕਿ ਅੰਦੋਲਨ ਜਿੱਤਣ ਵਾਸਤੇ ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਲੜਾਈ ਲੜਨ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਲੜ ਰਹੇ, ਅੰਦੋਲਨ ਜਿੱਤਣ ਵਾਸਤੇ ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਅੰਦੋਲਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹ ਜਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਉਹ ਸਫਲ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸਫਲਤਾਪੂਰਵਕ ਅੰਦੋਲਨ ਲੜੇ ਜਾਣ ਔਰ ਸ਼ਾਂਤੀਪੂਰਵਕ ਅੰਦੋਲਨ ਲੜੇ ਜਾਣ। ਉਹ ਸ਼ਾਂਤੀ ਹੀ ਸਫਲਤਾ ਦੀ ਕੁੰਜੀ ਹੈ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੀ ਇਹ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਵਿਚਾਰ ਹੈ ਉਹ ਮੇਨ ਰੱਖ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੇ ਹਾਂ। ਦੂਸਰੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕਹੀ ਹੈ ਵੀ ਕੌਣ ਕੌਣ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਹੈ ਅੱਗੇ ਜਦੋਂ ਜਾ ਕੇ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾਂਗੇ। ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕਿਹੜਾ ਮੰਤਰੀ ਬੈਠਦਾ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਇਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਹੋਈਆਂ, ਇੱਕ ਮੀਟਿੰਗ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨਾਲ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਲੀਆਂ ਤਾਂ ਤਕਰੀਬਨ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸਾਰੀਆਂ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਮਗਰੋਂ ਵੀ ਨਰਿੰਦਰ ਤੋਮਰ ਜੀ, ਪਿਊਸ਼ ਗੋਇਲ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਹੋਈਆਂ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਸਿੱਟਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਿਆ। ਔਰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਆਇਆ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਮਤਲਬ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਅਧਿਕਾਰ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰੁਕ ਜਾਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਇੱਕਦਮ ਮੂੰਹ ਬੰਦ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਉਹ ਇਹ ਸਿੱਧ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਦਿਸ਼ਾ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਦੀ ਉਡੀਕ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਅਪੀਲ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਦਿਸ਼ਾ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਦੀ ਉਡੀਕ ਕਰਨੀ ਪਵੇ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ, ਇਹਦੇ 'ਚੋਂ ਇਹਨਾਂ ਹਾਲਾਤਾਂ 'ਚੋਂ ਕੱਢਣ ਵਾਸਤੇ। ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਸਮਰੱਥ ਹੀ ਮੰਤਰੀ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਕੱਢ ਸਕੇ, ਤਾਂ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਕੁਲਵੰਤ ਸੰਧੂ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਮ ਪਬਲਿਕ ਦਾ ਇਹ ਸਵਾਲ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਮੀਟਿੰਗ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਸਿੱਟਾ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦਾ, ਅਤੇ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਹਰ ਵਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਨ ਲਈ ਕਿਉਂ ਐਗਰੀ ਕਰ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ? ਅਸੀਂ ਨਾ ਕਾਨੂੰਨੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਇਹ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਲੌਜਿਕ ਨਹੀਂ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਲੌਜਿਕ ਆ, ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਲਾਜਵਾਬ ਕੀਤਾ, ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਆ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨੁਕਸ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਆਮਦਨੀ ਦੁੱਗਣੀ ਕਰੂਗੀ। ਅੱਜ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੈਕ ਫੜਤੇ ਕਰਤਾ, ਸਰਕਾਰ ਇਹ ਗੱਲ ਮੰਨਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਈ ਆ ਵੀ ਸੋਧਾਂ ਕਰਾ ਲਓ। ਰੱਦ ਕਰਨ ਦਾ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਹੰਕਾਰ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਨਾਰਾ ਲਾਇਆ ਮੋਦੀ ਹੈ ਤੋਂ ਮੁਮਕਿਨ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਜੋ ਕਹਿਤਾ ਸੋ ਕਹਿਤਾ। ਇੱਦਾਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਫਸਟ ਹੈ ਸਰਕਾਰਾਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਅਤੇ ਫਸਟ ਹੈ ਮੁੜ ਕੇ ਖੁਦਕਸ਼ੀਆਂ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਅੱਜ ਵੀ ਹਾਲਾਤ ਇਹ ਬਣੇ ਪਏ ਆ, ਸਰਕਾਰ ਡਰੀ ਪਈ ਆ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਬੜਾ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਵੱਧ ਰਿਹਾ। 26 ਤਰੀਕ ਦੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਨੇ, ਰਿਹਰਸਲ ਹੋ ਰਹੀ ਆ। ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਆਇਆ ਫਗਵਾੜੇ 3000 ਟਿਕਟ ਇਕੱਠਾ ਹੋਇਆ, ਜਿਹਨੇ ਤਹਿਸੀਲ ਦੇ ਦੋਵਾਂ ਤਹਿਸੀਲਾਂ 'ਚ ਰਾਊਂਡ ਮਾਰਨਾ, ਸਾਰੀਆਂ ਤਹਿਸੀਲਾਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਔਰ 26 ਦਾ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਡਿਮੋਨਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਹੋਊਗਾ, 20 ਲੱਖ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਆਉਣਗੇ ਜਿਹਦੇ ਮੂਹਰੇ ਸਰਕਾਰ
टेक नहीं सकती, उन्हें संभाल नहीं सकती। जिदा इधर 26 नेड़े आँदी है उदा उदा सरकार गल्लां मनन की कोशिश करेगी। जे 26 लंघदी आ फिर विसाखी इत्थे आऊगी। ये अंदोलन ने अपनी हिस्ट्री बनाई है, पीसफुल शांतमई अनुशासनबद्ध ते बड़ा अंदोलन दुनिया च एडा कदे नहीं अज तक होया। ये तो प्रभावित होकर दुनिया के जिथे भी लोग साढ़े खेती करन वाले हिंदुस्तानी गए आ उत्थे उत्थे मुजारे होए आ। और इन्हों का चीफ गैस जवाब देगा 26 जनवरी आने तो कोई वायरल पज हों सियासी बुखार होंगे आ उन्होंने 100 MPs चिट्ठी लिखी है भी तैनू नहीं जाना चाहिए। उन्होंने अपने MPs का मन के मान लिया कहना यह तो सरकार ऐसी आ कि साढ़े 121 किसान शहीद हो गए, किसी ने एक ने भी हंझू वसाया अज तक। अमरीका 4 किसान मरे आ, 4 लोग मरे आ, वह भी उस पार्लीमेंट मोदी के यार दे यारा ने मारे आ। उत्थे मोदी अफसोस ट्विटर कर लग पाया असी किसान इतने शहीद हो रहे हैं। अनिल अंबानी के पोते दधाइया देने बंबे तरह फैलता हो। संधु साहब मैं एक चीज़ ये पूछनी चाहवागा थानू, जिमें अंदोलन चल रहा, अंदोलन चलते हुए कभी किसी लीडर टारगेट किया गया, कभी किसी लीडर टारगेट किया गया। रीसेंटली राज्यवाल जी टारगेट किया गया, कल की जो मैं गल करा वो उपर तुम की सुनेहा लोगों पहुँचा चाहते हो? देखो साडा जथेबंदियों का फैसला आ कि ये अंदोलन जिमें पहला पीसफुल चलता रहा, शांतमय चलता रहा, वो करके बड़प्पण आ। ये हुण किसान अंदोलन तो लोग अंदोलन बन गया, दिल्ली के लोग शामिल हो गए, 5 सूबे इतने 5 नहीं 12 सूबे इतने आ चुके हैं। इतों तक कि दूर आ केरला तो बसा चल पईआं आ। मतलब इस अंदोलन की बढ़त इस बच्च आ कि बड़ा ये डिस अनुशासनबद्ध हैगा है। जो राजेवाल साहब न कोई जो टारगेट कर रहा साडियां जथेबंदियां राजेवाल साहब के नाल आ। राजेवाल साहब का व्यू व्यक्तिगत नहीं, वो जथेबंदियां का विचार आ। इदां ही असीं कहांगे 26 तरीक नूं भी अनुशासनबद्ध शांतमई, साडी किसी ना कोई निजी लड़ाई नहीं, असीं अपनी शक्ति दिखाउणी आ, शक्ति नाल जितना। साडे गुरुआं का यह नारा आ कि जबर दा मुकाबला सबर ना करना। बलविंदर सिंह औलख जी, मैं जानना चाहुंदा कि तुसी अज केड़ियां उम्मीदां ते आसां लै के सरकार दे कोल आए हो ते की एक्सपैक्ट करदे हो? वेखो जी, उम्मीदां ने हर वारी जिन्नी वारी मीटिंगां होंदियां सारी वारी उम्मीद होंदी है भी ये कानून जिहड़े तीनों ने तीनों रद्द करने। हुण भी अहीं सारे सरकार नूं पूरे किसानों वालों एक ही आवाज़ आ भी ये जिहड़े तीनों दे तीनों कानून आ इन्हां नूं रद्द करो ते किसानां नूं खुशी खुशी उन्हां दे घर भेजो। बलकरन बराड जी ने, बराड साहब शॉर्ट दे विच की सुनेहा थोड़ा अज दी मीटिंग? मैं किसान भरावां नूं इक ही सुनेहा देना चाहुंदा, स्काउट करके सिंघू मोर्चे तो इत्थे लियांदियां जांदियां, जे साडी कल्ली भी गड्डी आउंदी, असीं हुण जिवें कल्ले आए हां इत्थे मीटिंग ते अज, ते ओह कल्ली गड्डी नूं भी जिप्सी स्काउट करके पिछले नाके तों लै के आईए जदों दिल्ली चेंटर होए हां असीं। इस तरह साडे ट्रैक्टरां नूं स्काउट करके ओह परेड ते लै के जाण, असीं शांतिपूर्ण परेड करनी है ते परेड करके रहांगे। इस सरकार नूं समझ, किसान भरावां नूं अपील है भी ओह शांति रखण, शांति दे नाल आपां परेड करनी है। आपां कोई जित हारन का इतने कोई सवाल नहीं भी आपको कुटना मारना है, खालिस्तानी झंडा जे वो उन्होंने दलां साढ़े किसान मुद्दे ने, असी कानून है जोड़े वो रपील कराने आए हैं, MSP का राइट लैन आए हैं, साढ़ा होर कोई मुद्दा नहीं। धन्यवाद बलकरन जी। हूँ मैं सरदार जगजीत सिंह डल्लेवाल जी तो यह पूछना चाहवागा कि जो राजेवाल जी टारगेट किया गया कि वो ये ये कहा गया कि इन्हां कल्लियां का विचार हो सकता है जां इन्हां दियां लत्तां कंब रहियां ने, इहदे उपर एक सारा एक जथेबंदियां का फैसला सी जां कल्ले राजेवाल जी का सीगा? डल्लेवाल जी दे कोलों इस गल का जवाब लैने जी। देखो ये फैसला जिहड़ा है ये पहला तो पंजाब दियां 31 जथेबंदियां दे विच बैठ के सर्वसम्मति नाल फैसला होया। उस तो बाद ये देश लैवल दियां जथेबंदियां दे विच संयुक्त किसान मोर्चे दे विच बैठ के फैसला होया है कि इस अंदोलन नूं शांतिपूर्वक लड़िया जाना है। तीसरी गल इत्थे ये गल भी आई है कि किसी ने कहता कि लाल किले ते झंडा चढ़ाउणा है, किसी ने कहता असी पार्लीमेंट च दाखल होना है। अज तक हजे राष्ट्रीय संयुक्त किसान मोर्चे ने कोई फैसला नहीं किया कि असी कित्थे जाना है, क्योंकि देखो असी एक संभाल के रखनिया होंदियां गल्लां कि 26 दे नेड़ तेड़ जाके असी मतलब आपदा रूट मैप तय करांगे ताकि साडा मतलब जिहड़ा प्रेशर है वो कमज़ोर ना पवे।
तो ये सारी गल नूं ध्यान दे विच रख के असीं उहनूं रख रहे हां। पर ये किते नहीं होया हजे तक कि असीं कित्थे जाणा है। ये पता नहीं आप हारे कुछ मतलब इहो जिहियां स्टेटमेंटां क्यों आ रही ने, उपर तेजां वालियां गल्लां क्यों आ रही ने, ये गलत है। जिहड़ी दूजी गल ये तुसीं कहा भी कोई कहिंदा वीर भी आगूआं दीआं लत्तां कंब रही हैं, मेरा ख्याल है बहुत सारे वीरां दे उहनां दी इन्नी उम्र नहीं होनी जिन्नी उम्र इन्हां आगूआं नूं अंदोलन लड़दियां नूं होगी। तो असीं उह तजर्बा कढ के वेख्या वै, असीं समझदे हाँ लत्तां नहीं कंबदियां, मौत तो किसी बंदे नूं डर नहीं लगता, असीं महसूस करदे हाँ कि अंदोलन जितना है। और वह लोगों नूं अंदोलन लड़न का कोई एक्सपीरियंस नहीं जिहड़े लोग अज इस अंदोलन नूं इक्को दिन च जितण दी गल करदे ने कि 26 तरीक नूं ही 26 जनवरी नूं ही अंदोलन जित लेना है। अंदोलन जितना है तो शांति, शांति ही सफलता की कुंजी है। अगर असी शांति पूर्वक ढंग दे नाल ये अंदोलन नूं लड़दे इहनूं सफल करके लै गए तो मैं वायदे नाल गल करदा कि कानून रद्द करवा के उठांगे। अजिहे लोगों नूं साडी अपील है कि कृपा करो इस अंदोलन नूं शांत रहन दिता जाए, किसी भी तरह का किसी आगू दे उत्ते टिप्पणी करनी जायज़ गल नहीं है, क्योंकि ये कल्ले राजेवाल की टिप्पणी नहीं है, राजेवाल ने नहीं कहा कल्ले ने, जां कुलवंत संधू ने नहीं कहा, किसी एक बंदे ने नहीं कहा, यह सारे दे सारे संयुक्त किसान मोर्चे की इको ही रहे है और उन्हां दी सलाह नाल ही अगे वधना है। किधर नूं वधना, सारे ने वधना है। ये कोई ये नहीं है कि कोई मतलब राजेवाल कल्ला कह रहा हो, मतलब कोई डल्लेवाल कल्ला कह रहा हो, कोई गुरनाम चंडूनी कल्ला कह रहा हो, कोई उगराहा साहब दे कोई कहे भी वो कल्ला कह रहा ना, सारे रल के करांगे। जिहड़ा प्रोग्राम करांगे देश दीआं 400 जथेबंदियां, 400 जथेबंदियां दे अंदोलन नूं इक आदमी किवें फैसला लै सकदा है। सो इस करके इहदा ध्यान रखण दी लोड़ है, ये गलत प्रचार इहो जिहा नहीं करना चाहिए। डल्लेवाल साहब, जिवें इस गल ते टारगेट किया गया कि राजेवाल जी ने बयान दिता कि दिल्ली के बार बार ही असी ट्रैक्टर मार्च करांगे, कोई इस तरीके का रूट मैप तैयार होया जां उन्हां नूं बिना गल तो ही ये अफवाह फैलाई गई है? मैं दसदा देखो, मैं बेनती करा जिहड़ी उन्हां दी खुली चिट्ठी है, चिट्ठी दे विच उन्हां ने कहा है कि साडा ना तां लाल किले ते हजे झंडा चढ़ाउण दा कोई प्रोग्राम है, ना साडा पार्लीमेंट दे विच जाण दा कोई प्रोग्राम है। ये क्या इन्ना सिर्फ इहदे चों किवें गल किसी ने कढ ली भी उहने कहता जी असीं तां बार बार ही करना है, एक भी स्टेटमेंट नहीं इहो जी भी जिहड़ी इह कहणी है। हाँ, ये पता लग्गिया है कि पंजाबी ट्रिब्यून अखबार ने जिहड़ी ऑनलाइन कोई मतलब इन्हां दी खबर छपी है उहदे च इह मिसटेक कीती है भी किसान आगू ने आह कहता आह कहता, लेकिन बाद दे विच उन्होंने भी खबर आपदी ठीक करती दुरुस्त कीती है कि जे गलत होया साथों। तो ऐसी कोई गल नहीं है उन्हां दी खुली चिट्ठी दे विच कोई गल इहो जी नज़र नहीं आ रही। इह तां मैनूं लगदा फिर मतलब एक टारगेट करन वाली गल है और इह चंगी गल नहीं है। राजेवाल दी उम्र लंघ गई है अंदोलन लड़दिआं और अजिहे व्यक्तियों इस तरह मतलब टारगेट करना मैनू लगता है ठीक नहीं है। उन्होंने लोगों वास्ते जिहड़े इन टारगेट करते उन्होंने अंदोलन लड़न की जितण की चिंता घट है, हीरो बनने की हो सकता चिंता ज़्यादा हो, तो जिदे करके अजिही गल की जा रही है। पर आप अंदोलन जितना है, लोगों इकट्ठे होवो, इकट्ठे हो के शांति बना के रखो तो आप अंदोलन जित के जावे। सानू फिक्र तुहाडी जमीन रखण दा है, तुहाडियां नस्लां नूं बचाउण दा है, इस गल दे उत्ते ध्यान देने की लोड़ है। धन्यवाद।